ऐसी जी गाड़ी बैलेंस और थोड़ी मिसिंग कर रही है। मिसिंग के बाद जनाब इसकी वायरिंग को ही उठा के हम जूम करेंगे तो गाड़ी बिल्कुल बंद हो जाती है। और यहाँ से नीचे जो इसकी कभी रेस, ये देखिए रेस हो रही है फिर बंद हो रही है। इसकी वायरिंग जो नीचे क्रैंक सेंसर की तरफ गई हुई है तो उसमें कोई मसला चाह रहा है, तो देखते हैं क्या मसला उसका, वो मसला हल कर देंगे। अच्छा जी, गाड़ी स्टार्ट हुई है, इतनी ज़्यादा रेस है, उसके बावजूद गाड़ी मिसिंग कर रही है और पावर नहीं ले रही, तो इसका एक प्लग जो है वो काम ही नहीं कर रहा। और ये देखें, ये इंजेक्टर मैंने उतारा है, गाड़ी तब भी वैसी है और ये लगाया तब भी वैसी है। अभी थोड़ा सा इसमें ये यहाँ पे अब काम करना शुरू कर दिया है, इंजन पूरी पावर ले रहा है, तो इसका मसला हल करते हैं। लगे हुए वो कोई और इंजेक्टर हैं और इसी वजह से ये ग्रिप पूरे बैठ नहीं रहे। अब ये जो क्लिप की साइड पे ये बना हुआ है ये उसके साथ लग रहा है, जिसकी वजह से क्लिप पूरा बैठ नहीं रहा। इसको थोड़ा सा मूव करेंगे दाएं बाएं, उसी तरह सारे क्लिपों के साथ यही हिसाब है। तो इनके इंजेक्टरों के क्लिपों को बिठाएंगे तब हमारा मसला हल होगा। ये गौर करेंगे इंजेक्टर का, ये जो है क्लिप जिधर जाके फंसता है लॉक, वो लॉक टूटा हुआ है, जिसकी वजह से इंजेक्टर का ये ग्रिप बार बार उतरता है और गाड़ी इस वजह से एक सिलेंडर काम छोड़ जाता है। इसका इंजेक्टर अभी चेंज करेंगे। अच्छा जी, ये नया इंजेक्टर काबली आ चुका है, जबकि इसमें आप देखें तो एक तो सबसे पहले इसका ये नका टूटा हुआ था और दूसरा ये देखें इसमें धागे लपेट के ये रिंग भी खराब हुआ था, इसके नीचे भी धागे वगैरह लपेटे थे। इधर से एयर जब जाती है और एक्स्ट्रा एयर हो जाती है तो पिकअप का एवरेज में फ्यूल एवरेज का जो मसला है वो इन छोटी छोटी चीज़ों से आता है। तो जब इस तरह का कोई मसला हो, इतनी महंगी चीज़ नहीं है, चेंज कर दें, उसके बदले में आप हज़ारों रुपये का पेट्रोल खर्च कर लेंगे, ये तकरीबन 1000-1200 की चीज़ चेंज नहीं करेंगे। तो जी इंजेक्टर लग चुके हैं, नए इंजन देखें बिल्कुल स्मूथ हो गया है और अभी मैंने बहुत ज़्यादा आरपीएम इसका कम किया, उसके बावजूद भी गाड़ी बिल्कुल स्टेबल है। और रेस देखें बेहतरीन रेस ले रही है, इसकी वजह से फ्यूल एवरेज में अच्छा इजाफा होता है, क्योंकि प्लग ना काम कर रहा हो गाड़ी पावर लेस होती है, जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा फ्यूल खर्च कर देती है।